सो हाय एवरीवन, एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप लोग सिखाने वाला हूँ। अगर आप लोग भी अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट लगाना चाहते हैं तो कैसे लगा सकते हैं फ्रेंड्स, वो भी सिंपल तरीके से मैं इस वीडियो में आप लोगों को सिखाने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे वीडियो में नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप लोगों को मैं एक बात बता दूं, देखिए अगर आप लोग किसी भी कैटेगरी में काम करते होंगे, चाहे फनी हो, चाहे ब्लॉग वीडियो हो, चाहे कॉमेडी हो, आप लोग मतलब किसी भी कैटेगरी में काम करते हैं तो उसमें एक साउंड इफेक्ट लगाना बहुत जरूरी होता है। अगर आप लोग बिना मतलब कि साउंड इफेक्ट वीडियो बनाएंगे तो उसमें मतलब थोड़ा सा इंगेजिंग नहीं होगा। तो फिर आप लोग उसमें छोटा सा अगर साउंड इफेक्ट लगा देंगे अपने वीडियो में तो उसमें बहुत बेहतरीन तरीके से उसमें वीडियो का एंगेज बढ़ेगा, आप लोग व्यूज बढ़ेगा। तो फ्रेंड, चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोग क्या करना, देखिए आप लोग अपने किसी भी ब्राउजर को ओपन कर लीजिएगा। चलो हम ओपन कर लेते हैं क्रोम ब्राउजर को। ओपन हो जाने के बाद सिंपल तरीके से आप लोग क्या करना है, माई स्टैंड यहाँ पे दिख रहा होगा, सिंपल तरीके से इस पे आप लोग क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे ना, देखिए हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, जैसे ओपन करेंगे ना, देखिए हमारे यहाँ पे कितना मतलब कि बेहतरीन तरीके से यहाँ पे साउंड इफेक्ट दे दिया है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, पूरा मतलब बेहतरीन तरीके से यहाँ पे दिया है। आप लोग यहाँ पे यूज करके भी देख सकते हैं फ्रेंड्स, मतलब कि आप लोग अपने वीडियो में इसको लगाएंगे ना तो बहुत बेहतरीन तरीके से इंगेज बढ़ेगा। तो फ्रेंड्स, आप लोग घबराने की कोई जरूरत नहीं है। सिंपल तरीके से ये पूरा मतलब कि एकदम फ्री, ना आपके चैनल पे कोई मतलब इफेक्ट पड़ेगा, ना ही मतलब कि कोई और मतलब समस्या आने वाली है। सिंपल तरीके से आप लोग क्या करना, देखिए इस, चलिए मैं आप लोगों को एक यहाँ पे, तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारा यहाँ पे साउंड इफेक्ट दिया है। आप लोग किसी को भी यहाँ से यूज कर सकते हैं। सिंपल तरीके से मैं आप लोग बताऊंगा कैसे इसको डाउनलोड करना है। सिंपल तरीके से आप लोग क्या करना, देखिए आप लोग यहाँ पे जो दिख रहा है ना, यहाँ पे फार, सिंपल तरीके इस पे आप लोग क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे देखिए हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। सिंपल तरीके से थोड़ा सा यहाँ पे लोडिंग ले रहा है फ्रेंड्स, देखिए हमारे यहाँ पे ओपन हो चुका है। सिंपल तरीके से आप लोग क्या करना है, देखिए यहाँ पे दिख रहा होगा सिंपल तरीके से यहाँ पे डाउनलोड MP3, सिंपल से इस पे आप लोग क्लिक करना है। चलो यहाँ से डाउनलोड कर लेते हैं। डाउनलोड करने के बाद सिंपल तरीके से क्या करना है, देखिए अगर मतलब कि आप लोग इसको मतलब कि अपने वीडियो में के अकॉर्डिंग आप लोग अपने लगाइएगा। सिंपल तरीके उसी प्रकार से आप लोग इसको भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए इस पे आप लोग क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद देखिए आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे फिर डाउनलोड MP3 दिख रहा है, इस पे आप लोग क्लिक करके आप लोग इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप लोग यहाँ पे वेबसाइट पे नहीं जा करके भी आप लोग अपने यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे अगर आप लोग यहाँ से अगर इंस्टॉल करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे, देखिए हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे इंस्टॉल दिखा रहा है। सिंपल से इस पे जैसे क्लिक करेंगे ना, देखिए अभी इंस्टॉल हो जाएगा। सिंपल तरीके से आप लोग इंस्टॉल कर लीजिएगा सिंपल तरीके से। तो फ्रेंड्स, आप लोग क्या करना, चले मैं आप लोगों को वीडियो में एड करके दिखा रहा हूँ कैसे एड किया जाता है। तो आप लोग किसी भी अपने एडिटिंग ऐप को ओपन कर लीजिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए हम यहाँ से कैपकट को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद सिंपल तरीके से आप लोग क्या करना है, देखिए एड करने के बाद सिंपल तरीके से आप लोग क्या करना है, देखिए यहाँ पे मैं आप लोग दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे ये एड आइडियो, तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे एड आइडियो दिख रहा होगा, इस पे आप लोग क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे देखिए हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। सिंपल तरीके से यहाँ पे देखिए, यहाँ पे साउंड पे जाइएगा। जाने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मेरा फाइल यहाँ दिखा रहा है। सिंपल तरीके से फिर डिवाइस पे जाइएगा। डिवाइस पे जाने के बाद सिंपल तरीके से यहाँ पे सर्च में आप लोग क्लिक करना है। सर्च पे आप लोग क्या करना है, देखिए आप लोग यहाँ पे लिख लीजिएगा। यहाँ पे जैसे लिखेंगे देखिए हमारे यहाँ पे आ चुका है। सिंपल तरीके से आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। तो सिंपल तरीके से आप लोग क्या करना है, यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सिंपल तरीके से आप लोग अपने वीडियो के अकॉर्डिंग आप लोग यहाँ पे सेट कर लीजिएगा फ्रेंड। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग कुछ इस प्रकार से अपने वीडियो के अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं फ्रेंड्स। आई होप अगर वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, लव यू, टेक केयर।